यूट्यूब से रिलेटेड कोई भी वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं और हमारे नोटिफिकेशन को भी दबा दें, खासकर आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलती रहे। तो दोस्तों आप सभी का स्वागत है फिर से एक बार टिप्स एंड ट्रिक बाय जी के चैनल में। तो दोस्तों आपको पता ही होगा कि मैं अपने चैनल पे हर दिन नए नए 4-5 वीडियो डालते रहता हूँ। जैसे कि मैंने बहुत सारे वीडियो डाले कि आप कैसे अपने यूट्यूब चैनल क्रिएट कर सकते हैं और इस पर फाइल अपलोड कर सकते हैं, मतलब वीडियो अपलोड कर सकते हैं। फिर 15 से ज़्यादा, मतलब छोटे से लेके बड़े तक, मतलब मैं कोशिश करता हूँ कि सारे वीडियो में डालूँ। मैं व्हाट्सएप ट्रिक, यूट्यूब ट्रिक, मोबाइल ट्रिक सारे डालने की कोशिश करता हूँ। ठीक है दोस्तों, देख सकते हैं अभी मेरा, मतलब मैंने ये चैनल 26 अगस्त को ज़रूर बनाया था, लेकिन मैंने इस पर वीडियो डालना स्टार्ट किया था 1 सप्ताह पहले। ठीक है ना, 1 सप्ताह पहले मैंने वीडियो डालना स्टार्ट किया था और 89 व्यूज़ हो गए हैं, 3 सब्सक्राइबर हो गए, तो मेरे लिए बहुत अच्छी बात है। ठीक है, तो 1 हफ्ता में मुझे 89 व्यू मिल गए हैं और मैं उम्मीद करता हूँ कि आगे मुझे व्यू मिलते रहेंगे और सब्सक्राइबर भी मिलते रहेंगे, क्योंकि सब्सक्राइबर मुझे मात्र 3 मिले हैं अभी तक। तो खैर दोस्तों, मैं वीडियो की स्टार्ट करता हूँ। मेन मोटिव मेरा ये था कि ऐसे ही वीडियोज़ पाने के लिए आप हमारे चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल को भी दबा दीजिए, ताकि आपको आने वाली वीडियो नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलती रहे। तो दोस्तों चलिए वीडियो की स्टार्ट करते हैं। आज का दोस्तों हमारा एक टॉपिक है कि आप, अगर आपने राउंड टू हेल्थ, जो कि बहुत फेमस चैनल है, उनका अगर वीडियोज आप देखते होंगे तो आपने देखा होगा कि बहुत सारे वो साउंड अपने यूट्यूब चैनल पे डालते हैं। ठीक है, जैसे कि मैं अगर उनका एक वीडियो प्ले करके दिखा दूँ आपको, जिसमें यहाँ पर सिंपली सर्च मारता हूँ राउंड टू हेल्थ। ठीक है, तो इसमें तो वही हुआ। फिर मान लीजिए मैंने ये वाला वीडियो डाला, ना है कमरे का जुगाड़ जुगाड़ हो गया था। तेरी बहन का छमछम बाबली मारू, वो का कंजूरिंग हो रहा है। अरु तेरी। तो दोस्तों आप ऐसे ही इनके जैसे वीडियो के साउंड इफेक्ट अपने वीडियो में डाल सकते हैं। ठीक है, ये तो कुछ भी नहीं था दोस्तों। अगर मैं इनकी ये वाली वीडियो दिखाऊँ, फिर तुम मानने के करके किसको मारेंगे? तो दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना है दोस्तों, मैं एक और बात आपको वीडियो शुरू करने से पहले बता दूं कि ये जो वीडियो है मेरा, वो पहला पार्ट है। दूसरा पार्ट का मैं वीडियो इसके जस्ट तुरंत बाद बनाने वाला हूँ। ठीक है, तो आपको क्या करना है, सिंपली क्या, मैंने डिस्क्रिप्शन में जो एक लिंक दिया हो है, उस पर जाकर आपको सिंपली उस फाइल को डाउनलोड कर लेना है। ठीक है, डाउनलोड करने के बाद आपको क्या करना है, मैं सिंपली आप अपना JRC आपको सिंपली यहाँ पर ओपन कर लेना है। ठीक है, JRC पर आप प्ले स्टोर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं, अगर जिन्हें नहीं मालूम है कैसे डाउनलोड होता है। उसके बाद वहाँ पर जाना है जहाँ पर आपने फाइल को डाउनलोड किया। तो मैं यहाँ पर सिंपली चला जाता हूँ। मैं थोड़ा फाइल को देख लेता हूँ, 1 मिनट। दोस्तों जैसे देख सकते हैं ये पार्ट 1 है। ठीक है, तो ये वाला फाइल जो है आपको, ठीक है, ये वाला फाइल आपको मिलेगा। ठीक है, तो आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको लाइव करके दिखाता हूँ। यहाँ पर मैं इस फाइल, पहले वाले फाइल को डिलीट कर देता हूँ। डिलीट करने के बाद मैं इस पर आपको सिंपली टैप करना है। टैप करने के बाद यहाँ पर स्टार्ट हेयर पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपसे ये पासवर्ड मांगेगा। पासवर्ड ध्यान से देखिएगा दोस्तों, पासवर्ड इसका है जी के। ठीक है, इसको ओके पे आप क्लिक करते हैं। ओके पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं RC सक्सेसफुल रिकम्प्रेस। ठीक है, फिर आपको ये फाइल देख सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं आप, जैसे यहाँ पर मैं ओपन करके आपको सारे गाने सुना देता हूँ। ठीक है, दोस्तों देख सकते हैं सारे जो यहाँ पर आपको सॉन्ग मिलेंगे, मतलब MP3, आपको सारे सॉन्ग आपको मिलेंगे राउंड टू हेल के बैकग्राउंड साउंड।
ठीक है। तो आप दोस्तों आप अगर इतने से सोच रहे थे कि मैं भी कॉमेडी वीडियो बनाता हूँ लेकिन उनके जैसा नहीं बना पाता क्योंकि उनके साउंड इफेक्ट इतने बढ़िया बढ़िया हैं, तो आप सिंपल मेरी वीडियो को देखिए और अंत तक देखिएगा और साथ ही साथ इसको डाउनलोड कर लीजिएगा और साथ ही साथ हमारे चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आपको पार्ट 2 की भी नोटिफिकेशन जल्दी मिल जाए। और दोस्तों प्लीज़ यार मुझे 10,000 सब्सक्राइबर तो जल्द से जल्द पहुंचा दीजिए। तो दोस्तों चलिए मिलते हैं अगले वीडियो यानी इसके पार्ट 2 में।